कि हमसे पंगा मत लियो वरना जिंदा जमीन में गाड़ देंगे। कि हमसे पंगा मत लियो वरना जिंदा जमीन में गाड़ देंगे। सिस्टम पार देंगे। कि रेस्टोरेंट जाने की औकात नहीं है, चले जाते हो ढाबा। कि रेस्टोरेंट जाने की औकात नहीं है, चले जाते हो ढाबा। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। रुको जरा। अगर तू बम है तो हम भी मिसाइल हैं। अगर तू बम है तो हम भी मिसाइल हैं। ये बाबूराव का स्टाइल है। कि दिलवा तोड़ले बारू अपने हाथी से सीली का बहुत दर्द होता हो। बंटी को लिखी क्या? तेरा दिल टूटा तो इसमें मेरा क्या कसूर? अगर तेरा दिल टूटा तो इसमें मेरा क्या कसूर? ससुर